हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि ये टेबल फैन जो होता है उसे असेंबल कैसे करते हैं। तो सबसे पहले इस बॉक्स को खोल लेते हैं, देखते हैं इसे क्या क्या निकलता है। काफ़ी कुछ मोटर है, आप देख सकते हैं। ये नीचे का बेस है जिसके ऊपर ये हुआ, ये ब्लेड है, ये उसका जो सब है सारे से पहले निकाल दें। ठीक है, बॉक्स हो गया खाली, इसे हटा देते हैं। तो पहले बता दें इसके अंदर से क्या क्या निकला है। मोटर है, ठीक है। उसके बाद ये जो आगे पीछे जो लगता है दोनों वो है। उसके बाद ये आगे जो बेस लगेगा ये उसका लॉक है। तो मैं आपको एक एक करके बता दे दूँगा कौन सा कहाँ लगने वाला है। सब सामान को पहले एक साइड रख देते हैं, उसके बाद फिट करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसका बेस लगाएंगे, बेस को खोल लेते हैं। बेस को यहाँ लगाना है नीचे, बेस ऐसा सीधा लगेगा जैसा कि आप देख सकते हैं। आपको दिख रहा है ये लग गया है। नीचे स्क्रू लगेगा 3-4 जो भी देखते हैं जैसा कि पॉलिश दिया है। मैं स्क्रू सारे इसको खोल के निकाल लेते हैं पहले। ठीक है, काफ़ी सारे हैं तो सबको ध्यान से रखें, कोई भी एक इधर उधर हुआ तो फिर फिट करने में मुश्किल है। तो सबसे पहले 4 लगा लें, फिर यहाँ लगा। स्क्रू ड्राइवर की जरूरत पड़ेगा आपको, वो आप रखें पहले से ही। तो इसमें 4 मिनट बड़े बड़े लगेंगे, छोटे छोटे नहीं लगाना है, बड़े बड़े लगाना है। जो लगा है इसमें ठीक से ये लगा दिया, इसको फिट कर लेते हैं। ज़्यादा टाइट नहीं करें, ज़्यादा टाइट करने से फिर स्लिप नहीं होता है। लॉक उसका टूट जाएगा। जहाँ पे टाइट हो रहा है वहाँ पे छोड़ देना है, क्योंकि सब फाइबर का ही यहाँ पे जैसा आप देख रहे हैं, कोई मेटल नहीं है, इसीलिए दिक्कत हो जाएगा। अगर स्लिप हो गया तो फिर वो फेविक्विक के सिवा किसी और को चिपकेगा। देख सकते देखिए, ये 4 स्क्रू मैंने लगा दिया, 1 2 3 4। जूम करके दिखाने के बाद दिख रहा होगा आपको। ये सब जो ये लगे, ये एक इधर एक, ठीक है। ऊपर में आते हैं हम लोग, पहले इसको खोल लेते हैं। ये लॉक है इसका जिसमें ब्लेड टाइट होगा, ठीक। अब इसके बाद यहाँ पे इसका जो पीछे वाला है इसको लगाएंगे, ठीक है। ये वाला लगेगा, इसमें हैंडल है, देख लीजिएगा। जिसमें हैंडल है वो पहले लगाइएगा, पीछे लगेगा तो इससे पहले ये लॉक लगेगा। सॉरी, मैं भूल गया था। ऐसा वाला लॉक होगा, ये यहाँ पे लगेगा। यहाँ पे भी 4 स्क्रू होंगे, लेकिन वो थोड़ा सा कलर उनका कॉपर कलर होगा ऐसा, ठीक है। मैं से 4 स्क्रू टाइट कर देता हूँ। जैसा कि मैं 4 स्क्रू लगा दिया हूँ, आपको दिखता होगा। ये एक है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, 4 है, ठीक है। इसके बाद इसका पीछे का जो इसका कवर है इसको लगा दें। इसमें लॉक है, ये जाके सिर्फ पुश करना है आपको। ये सारे लॉक है इसमें, ये लॉक सब है, ये लॉक है,
ठीक है, ये लॉक सब जगह पुश हो जाएगा। कुछ ज़्यादा बड़ा काम है नहीं, बस एक बार आपको पता चल गया कैसे करना है तो आप फटाफट खुद ही करेंगे। ठीक है, उसको बस पुश कर देना है। ये लॉक हो गया। अब इसके बाद आगे वाला जाली लगा देते हैं, ये वाला जो है। तो इसका हैंडल जो है, हैंडल है यहाँ पे देख लीजिएगा, जिसमें हैंडल है वो ऊपर है। थोड़ा सा आपको ये फुल में लग गया। अब इसको टाइट कर देना है। ये वाला जो हम लॉक पहले मिला था ऐसा लॉक में, ये सिर्फ यहाँ पर टाइट हो जाएगा क्लॉकवाइज। बस ये हो गया। ये हो गया। अब हम इसके ऊपर ये ब्लेड लगा देते जिससे हवा निकल जाए। ब्लेड निकालने ऐसा ब्लेड है। ठीक है, ब्लेड में मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सामने से थोड़ा ये वाला ये होल यहाँ पे है। ठीक है, होल में एक ये लाइनिंग भी है। ये होल जाके ये लाइनिंग यहाँ फंसेगा, जिसकी वजह से ब्लेड इधर उधर ना हो, तो उसके लिए क्लिप दिया है ये वाला। ठीक है, ये वाला लगेगा यहाँ पे, तो उस हिसाब से हमें फिटिंग करना। तो पहले हम यहाँ डाल देते हैं। किसी किसी में पहले से लगा होता है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। तो ये यहाँ लग जाएगा। उसके बाद ये वाला जो है वहाँ पे जाकर फंसेगा। उसके बाद इसका आगे का जो लॉक है ये वाला, ठीक है, इसे लगाना है। ये एंटी क्लॉकवाइज लगेगा। इसमें लिखा लॉक कैसे होगा और अनलॉक कैसे होगा, तो उसी हिसाब से आपको घुमा देना है। और ध्यान रखिए कि आप ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से सबको टाइट ना करें, क्योंकि सब जो है सब प्लास्टिक का है। कुछ भी अगर ज़्यादा ज़ोर से करेंगे तो स्लिप होने के बाद वो फिर कोई काम का नहीं रहेगा। ये लग गया है। अब इसके आगे में जाली लगाना है। ठीक है, तो आगे वाला जो है हिस्सा है तो उसमें ये भी लगेगा, इसका बैंड जो है। ठीक है, ये वाला पहले यहाँ लगेगा। उसके बाद हम इसमें भी स्क्रू सिस्टम है सर, इसमें स्क्रू लगाने पहले हम तीनों में। उसके बाद ये वाला को उसमें फिक्स कर देना। सबसे पहले हम इसका छोटे छोटे स्क्रू हैं, इसमें छोटे छोटे वो लगा देते हैं। ये एक होल मिला ले, अगर होल नहीं मिलता तो थोड़ा सा टाइम दे 5-10 मिनट, उसमें देखें कि कौन सा होल कहाँ लग रहा है, क्योंकि इसमें होल काफ़ी ज़्यादा है। देखिए 1 2 3 4 5 6 होल है, तो अरे इसमें ग्रुपिंग 3 ही है, तो कौन सा कहाँ मिल रहा है पहले मिला ले, उसके बाद लगाए। हड़बड़ाने से कहीं ना करें क्योंकि आप फिर परेशान होंगे, फिर खोलना पड़ेगा आपको। बस अब स्क्रू से हल्का हल्का टाइट कर देता हूँ। स्क्रू ड्राइवर थोड़ा कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो जाएगा। और मैं बता दूं कि मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ कि मैं फैन असेंबल करता हूँ। मैं बस आप लोगों के लिए मुझे मिल गया कि ऐसा बताना ज़रूरी है कि फ़ैन असेंबल कैसे करते हैं, क्योंकि मुझे भी दिक्कत आ रही थी। एक बार फ़ैन लेके घर आए थे तो असेंबल कैसे होगा तो मैंने सीखा है, तो मैंने आपको बताना ज़रूरी समझा। तो कोई ट्रेन मैकेनिक होता तो वो भी झट से 5 मिनट में कर देता। शॉर्टिंग मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, आप लोगों का टाइम ज़्यादा ले रहे हैं। बस ये फिट हो गया। ठीक है, अब ये यहाँ लगेगा, तो यहाँ पे फंसने के लिए एक रिबन होता है इसका, तो रिबन पहले फंसा देते हैं। देखिए कैसा वाला रिबन होगा। ठीक है, ये बड़ा सा इसको यहाँ पहले लगा देते हैं। उसके बाद आगे वाला जो कवर है उसको लगा देंगे। लग गया। यहाँ पे स्क्रू भी है, मैं आपको दिखाने दे। देखिए यहाँ पे स्क्रू भी है, इसी को टाइट ढीला करके आपको सेटिंग करना है। तो ये अभी परफेक्ट है, ज़्यादा लूज या टाइट करने की ज़रूरत नहीं है। इसे बस लगा दें और उसके बाद ज़रा सा टाइट कर दें, क्योंकि ये बार बार खुलेगा। ये हम यहाँ धीरे से लगा दें।
अब इसे का स्क्रू जो है, जो यहाँ पे हम बताया था, इसको ज़रा सा टाइट कर दें क्योंकि बार बार निकलेगा। ये लगभग हमारा फैन फिटिंग हो चुका है, बस ज़रा सा कुछ बाकी है, जैसे कि यहाँ पे ये जो लगता है इसको यहाँ पे लगाना है, कोई ध्यान नहीं, ये जो है ये यहाँ पे अंदर है, ये यहाँ पे जाके लगेगा। बस ये लग गया। इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है, आपको क्लॉकवाइज में टाइट आ रहा है, एंटी क्लॉकवाइज में लॉक होगा, ढीला और टाइट होता जो भी। पहले से एंटी क्लॉकवाइज में टाइट होगा और क्लॉकवाइज में खुलेगा, ठीक है। और ये जो लॉक है ये जो नीचे लगेगा, चारों में इसको लगा दें। 1 2 3 4। ये हमारा फैन रेडी है चलने के लिए। चला के देखिए।